दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल लर्निंग हब में। दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कोड के बारे में, कृतिदेव 010 के बारे में। क्योंकि मैंने कई बार वीडियो डाला है, 2-3 वीडियो मैंने डाला है, लेकिन बहुत सारे लोगों को बहुत दिक्कत होती है फाइंड आउट करने में। उन 3-4 वीडियो मैंने डाला, तो मैं इस वीडियो का बनाने का मकसद ये है कि वो सारे कोड मैं एक ही वीडियो में डाल दूं विथ एग्जाम्पल, सो दैट कि आपको ज्यादा दिक्कत ना हो मेरे प्लेलिस्ट में जाके सर्च करने में। तो चलिए देखते हैं आज मैं कौन कौन से कोड के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। इसके बाद भी अगर लगता है आपको कोई और भी कोड है, क्योंकि मैंने कमेंट देखा था, बहुत सारे कमेंट थे, उन सारे कमेंट्स में को लेकर के मैंने ये बनाया है वीडियो। तो होपफुली बहुत सारे लोग जो इस तरह के कोड सर्च कर रहे हैं उनको ये वीडियो सर्व करने वाला है। तो चलिए देखते हैं पहला जो स्लाइड है, मेरा फर्स्ट स्लाइड में कौन सा वर्ड है। तो आप देख पा रहे होंगे पहला है टा, और टा से क्या बन सकता है, खट्टा वर्ड। और ये जो टा ये जो मैंने लिखा इसका कोड है alt 0205, ठीक है। उसके बाद ये अगर इस वर्ड से ठा यानी मुट्ठी या फिर मट्ठा लिखना है आपको, तो क्या यूज करना होगा, कोड alt 206। उसके बाद हवाई अड्डा वाला ये जो डा है वो alt 0207। उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखते हैं। तो ये मैंने एक प्रकार का था ये तीनों, इसलिए मैंने एक साथ लिया इसको। नेक्स्ट ग्रुप देखते हैं। तो नेक्स्ट ग्रुप है ये। तो ये आप देखिए क्र फ्र द्र प्र, ये सभी एक बार में लिख दिया, एक ही जगह लिख दिया, एक ग्रुप में कर दिया आपको, ताकि आपको दिक्कत ना हो। क्रम, फ्राई, द्रमुक, प्रशंसा, ये सारे कोड आप देख सकते हैं 216, 221, 230, 231, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ग्रुप देखते हैं। नेक्स्ट ग्रुप में हा से जुड़े हुए जितने कोड है, चिन्ह, हरास, हृदय, ब्रह्मा, ये सारे कोड मैंने लिख दिया 224, 225, 226, 227। इसके अलावा भक्ति, कुत्ता, गद्दी, ये सारे कोड मैंने लिख दिया 228, 217, 237 या 204। उसके बाद जो नेक्स्ट ग्रुप है वो ये है ना, टा, ठा, डा, ढा, टा, प्रसन्नता, खट्टा, इकट्ठा, हवाई अड्डा, गड्ढा, लठमार, होली, ये लठमार, ये वाला वर्ड देने के लिए 233, 234, 235, 236, 39, 40। तो ये सभी मैंने ग्रुप वाइज किया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा ग्रुप है। तो नेक्स्ट ग्रुप है ये स्त्री 243, वृक्क लिखना है तो 244, वृद्धि लिखना है शिफ्ट प्लस 0, द्वारा लिखना है तो शिफ्ट प्लस लिखना, शिफ्ट और ये, ठीक है। ये वाला जो होता है ना, देखो ये जो लिखना है ये वर्ड, तो आपको शिफ्ट प्रेस करना, और इसके बाद ये इस तरह जो कीबोर्ड में रहता है ना, बैक स्पेस के नीचे में रहता है ये वाला, तो इसको करना है। या तो ये आप देखिए, या तो आपको ये देखना होगा ये, ठीक है, करली ब्रेस, ये दोनों जहां पे मिले शिफ्ट के साथ में ये दोनों दबाइएगा, तो ये वाला द्वंद्व जिससे लिखते हैं वो हो जाएगा, ठीक है। ये एक वर्ड है जो कि इसका मैंने स्किप कर दिया था, एनीवे बाद में इसको बता दूंगा फिर। चलिए झा, आधा झा लिखना हो तो शिफ्ट प्लस 0249। चलिए उसके बाद नेक्स्ट ग्रुप देखते हैं कौन सा है। तो ये लास्ट ग्रुप था, नहीं एक और ग्रुप है। देखिए वैश्वीकरण, वैश्वीकरण लिखना है तो ये जो है ना, ये वाला वर्ड, ये वाला, ठीक है, ये वाला, ये लिखने के लिए आपको alt प्लस 0 220 दबाना होगा। फिर देखिए ये वाला जो है, ये वाला लिखने के लिए सेम है alt 0, इसमें भी वही चीज है तो alt 220, और ये तो इजी है, ये तो सभी को पता है, ठीक है। तो इसका मैंने नहीं लिखा है। तो ये हो गया, आई थिंक दिस इज द लास्ट स्लाइड, यस, एंड ऑफ स्लाइड। तो ये सेशन जो है कंप्लीट होता है। आप चाहे तो इसको अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, और जब भी आपको टाइप करना तो उस कॉपी को आप रेफर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो ही समाप्त करता हूं, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। इसके साथ ही मैं आपको एक और चीज कहना चाहूंगा, मेरा अपना एक वेबसाइट बनाया है मैंने, उस वेबसाइट को विजिट कीजिए। उसको मैं लिख देता हूं यहाँ पे, एडिटोरियल वर्ड
com, editorialword.com, इसको विजिट कीजिए दोस्तों। वहां पे आपको बहुत सारा स्टफ मिलने वाला है, ठीक है। आने वाले समय में मैं ये सारे वर्ड जो है अपने वेबसाइट पर डालने वाला हूं, ठीक है। तो दोस्तों थैंक यू, बाय बाय। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं कुछ अन्य टॉपिक के साथ में।